नमस्कार दोस्तों, मैं करदम रावल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं यूपीएससी आईएएस एग्जाम में। और आज इस छोटे से वीडियो के अंदर हम देखेंगे नॉइस पॉल्यूशन इन इंडिया और इसकी हार्मफुल इफेक्ट्स के ऊपर हमने एक सॉल्यूशन बना के रखा है, वो है ग्रीन मफलर का। तो यहाँ पर ग्रीन मफलर क्या है और ग्रीन मफलर किस तरीके से मददगार साबित हो सकता है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो पहले तो देख लेते हैं कि एयर वाटर और लैंड पॉल्यूशन से जो हम परेशान थे, इसके अलावा नया सा एक पॉल्यूशन जो है वो आजकल हमारे जीवन के अंदर एक बहुत ही ज्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करता हुआ है, वो है नॉइज पॉल्यूशन। तो नॉइज पॉल्यूशन की ज्यादा जानकारी लेने से पहले हम जो है देखते हैं कि नॉइज पॉल्यूशन का एग्जैक्ट डेफिनेशन और मीनिंग क्या होता है। नॉइज पॉल्यूशन उस तरीके की किसी भी आवाज को आप कह सकते हो जो आपको सुनते ही आपको ज्यादा लगे वॉल्यूम के अंदर, और ये जो है आपको डिस्टर्ब कर सकती है, आपकी ह्यूमन लाइफ को इम्बैलेंस कर सकती है। अब नॉइज पॉल्यूशन के बारे में दूसरी चीजें जानिए। 80 डेसिबल से ज्यादा की जो वैल्यू है वो सारी की सारी नॉइज पॉल्यूशन के अंदर इंक्लूड हो जाया करती है। इसके अलावा नॉइज पॉल्यूशन की इम्पैक्ट हर लिविंग बीइंग के ऊपर होती है, एक्वेटिक एनिमल के ऊपर भी होती है, प्लांट्स के ऊपर भी होती है, क्रॉप्स के ऊपर भी होती है, और इसके अलावा इसकी जो इम्पैक्ट है ये वाइल्ड लाइफ और बर्ड्स के ऊपर भी होती है। तो वाइल्ड लाइफ के अंदर थोड़े बहुत एग्जांपल मैं आपको दूं। समझ लीजिए कि एक मादा है, उसका बच्चा सो रहा है और कहीं से जोर जोर से आवाज आ रही है, तो क्या उस मादा को ऐसा अच्छा लगेगा कि उसका बच्चा जो है वो सोते हुए जग गया ड्यू टू एनी काइंड ऑफ नॉइज पॉल्यूशन। ह्यूमंस को भी अच्छा नहीं लगता जब उसका बच्चा सो रहा है और किसी तरीके की ज्यादा आवाज आने पर वो बच्चा उठ जाए और उठ के रोने लगे या फिर बेचैन फील करने लगे। तो यही होता है हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ। तो सोर्सेस क्या होते हैं भाई, अलग अलग इंडस्ट्रीज जो है वो आवाजें करती है। इंजीनियरिंग एस्टेब्लिशमेंट हो, प्रिंटिंग वाली कंपनीज हो, या फिर टेक्सटाइल वाली कंपनीज, एग्रीकल्चर मशीन जब चलती है, जब क्रॉप्स को यहाँ पर बाइफरगेट किया जाता है, तो इसके अलावा ट्रैक्टर्स के हार्वेस्ट की आवाज़, ट्यूबवेल्स की आवाज़, फिर जब वॉर वगैरह होती है तो टैंक्स की गोलियां बरसने की आवाज़, बम ब्लास्ट होने की आवाज़, ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल की आवाज़, हम जो रोड रस्तों के ऊपर जो हॉर्न बजाते हैं वो आवाज़, ये जो गणपति का महीना चलता है उसी तरीके से अलग अलग त्योहार आने पर जो हम लाउड स्पीकर बजाते हैं वो आवाज़, डायनामाइट का ब्लास्ट होना वेल को डीप करने के लिए, जो कुआं होता है उसको और गहरा करने के लिए, वहां पर पानी आया जा सके उसके लिए डायनामाइट का ब्लास्टिंग होता है वो आवाज, पटाखों की आवाज जो शादी और त्योहारों के अंदर होती है, स्टोन क्रशर मशीन की आवाज और कंस्ट्रक्शन वर्क साइट के ऊपर आ रही आवाज। तो ये सारी आवाजें जो है उससे क्या क्या इफेक्ट होती है, स्ट्रेस फील होता है, टेंशन होती है, साइकोलॉजिकल इलनेस, हार्ट अटैक, अपर रेंज का ब्लड प्रेशर, उसके बाद है हेल्थ के ऊपर जो है इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स है, साइकोलॉजिकल और जो डिस्टर्बेंस इन बैलेंस का फील होना, मसल्स में भी इससे जो है तकलीफें आ सकती है, हाई ब्लड प्रेशर वालों को यहाँ पर समस्या हो सकती है, नींद ना आना, नींद में खलन पहुंचना, इंसोमिया का शिकार होना, हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट्स इंक्लूडिंग कान का डिजीज होना जैसे कि ऑटोलॉजिकल डिजीज इसको कहा जाता है, और कई सारे लॉन्ग टर्म पेनफुल इफेक्ट्स इसके होते हैं। सबसे ज्यादा यहाँ पर इफेक्ट है वो है कि बहरापन आ जाना, यानी कि कोक्लियर इनर ईयर स्ट्रक्चर जो है हमारा उसके अंदर इसके सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिलते हैं, और बच्चे जो है वो यहाँ पर बहरे जल्दी हो जाते हैं अगर बहुत ज्यादा आवाज को वो लॉन्ग टर्म के लिए एक्सपोज रहते हैं। तो अब ये मफलर वाला कॉन्सेप्ट नॉइज पोल्यूशन के साथ कैसे आ जाता है और ग्रीन मफलर का कॉन्सेप्ट कहां से आता है उसके बारे में देखिए पिक्चर, जिसके अंदर कार से फ्यूल टैंक के बाद इंजन से होते हुए एनर्जी जनरेट होती है, पहिए चलते हैं, और जो कंबशन के अंदर जो फ्यूल यूटिलाइज हो जाता है और जो बाकी का जो एक्सक्रीशन निकलता है जो साइलेंसर के जरिए बाहर निकलता है, तो वहां पर एक मफलर लगाया जाता है जहां पर आवाज कम की जा सके। हर साइलेंसर के अंदर ये चीज होती है। मफलर जो है इसका काम ये है कि आवाज को घटाना, कम करना, सप्रेस करना। तो उसी तरीके से मफलर का मतलब है आवाज के साउंड के प्रेशर को, नॉइज के प्रेशर को कम करना। तो अब ग्रीन मफलर जो है उसके ऊपर आते हैं। तो ग्रीन मफलर एक टेक्निक है जिससे कि आवाज कम की जा सकती है। समझ लीजिए कि आपने बहुत सारी ऐसी जगह देखी होगी जहां पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ग्रीन मफलर का यूटिलाइजेशन होता है। आपने देखी होगी रेल की पटरियों के दोनों तरफ कहीं ना कहीं आपको जो है पेड़ पौधे लगे हुए देखने को मिलेंगे, ये ग्रीन मफलर है। उसके अलावा इंडस्ट्रीज की चारों दिशाओं के आसपास घूमते फिरते आपको जो है पेड़ पौधे दिखेंगे, ये ग्रीन मफलर है।
इंडस्ट्री के बीच में अगर कहीं जगह है तो वहां पर भी आप पेड़ पौधे देखने को मिलेगी, ये भी एक ग्रीन मफलर है। लेकिन टेक्निकली ग्रीन मफलर का मतलब ये है कि जिस जगह से आवाज की उत्पत्ति हो रही है उस जगह से जिस दिशा के अंदर लोगों की वसवसाहट है, यानी कि जहां पर लोग रहते हैं उस जगह और साउंड ऑफ ओरिजिन एंड द इफेक्ट ऑफ साउंड उस जगह के बीच में आपको 4, 6, 8, 10 रो लगानी है ट्रीज की, ताकि जो ट्रीज ग्रो होएंगे तो उसके बाद जो आवाज है उसको वो रिस्ट्रिक्ट करेंगे लोगों की जहां पर बस्ती है वहां तक पहुंचने से पहले। या तो आवाज कम होगी या फिर बिल्कुल नहीं पहुंचेगी। अगर साइंटिफिक बात माने तो यहाँ पर जो है डेटा ये कहता है कि 5 से 8 डेसिबल रिडक्शन देखने को मिल सकता है पर 100 मीटर बफर विद के अंदर, अगर यहाँ पर जो है 30 फीट की लंबाई और चौड़ाई के अंदर जहाँ से साउंड जनरेट होता है वहां पर 30 फीट की लंबाई तक और 80 फीट के डिस्टेंस पर अगर ट्रीज रखे गए हैं, ट्रीज ग्रो कर दिए गए हैं, तो इट विल प्ले अ रोल ऑफ ग्रीन मफलर और साउंड जो है वो ज्यादातर लोगों को नॉइस के रूप में परेशान नहीं करेगा। तो यही है एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट ग्रीन मफलर, जही इसी मार्ग को अपनाते हुए हम जो है नॉइस पॉल्यूशन को कॉप अप कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर इतना ही, और अगर आपको वीडियो कंटेंट और एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करिएगा, कमेंट के अंदर अपने सुझाव जरूर से दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल से मत भूलिए। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम।